है PDQC टेस्टिंग मशीन एंड जिग। ये देखो चेक कर रहे, इसमें क्या है, पीडी चेक कर रहे हो। ये देखो पीडी चेक कर रहे, ठीक है। अब बताओ इसमें क्या प्रॉब्लम आई, फेलियर आया था। फेलियर आई थी। अच्छा दिखाओ ज़रा इसमें क्या चेंज करोगे तुम। ये U4 आई थी। U4 IC फेलियर है। फेलियर। अच्छा दिखाओ, चेंज करके दिखाओ। अरे यार तुम नहीं समझ रहे हो बात तो, ये चेंज करना ज़रूरी है। करो करो। क्या ठंडा कर रहे हो इसको आप? हाँ।